ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਦੋਸਤੋ ਪਿਆਰਪਰੀ ਖਤੇਕੂਲ ਕਰਿਓ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਤੋਂ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਡੇ ਚੈਨਲ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਜੁੜੇ ਹੋ ਕੀ ਬੋਲਣਾ ਆਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ ਦਿਖਾਉਂ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇਖਿਓ ਸਮਝਿਓ ਫਿਰ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਕਮੈਂਟ ਬਾਕਸ ਵਿੱਚ ਜਰੂਰ ਸਾਂਝੇ ਕਰੋ ਜਿੰਨਾ ਬਹੁਤ ਗਿਣਤੀਆਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਘੱਟ ਗਿਣਤੀਆਂ ਨੂੰ ਦਵਾਈ ਰੱਖਿਆ ਉਸਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਕੀ ਸੀ ਤੇ ਜਾਤੀ ਮਰਨ ਕੀ ਸੀ ਆ ਵੀਡੀਓ ਦੇਖਿਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਭ ਕੁਝ ਸਮਝ ਆ ਜਾਊਗਾ हम माता जाति की बात करते हैं तो सामने वाला कहता है कि जाति तो बदली जा सकती है अपने गुण और कर्म के आधार पर आप चाहे शूद्र हो और आपके कर्म अच्छे हैं तो आप ब्राह्मण भी बन सकते हैं हिंदू धर्म में जाति मायने नहीं रखती बल्कि मायने रखते हैं आपके कर्म और इसे प्रूफ करने के लिए ये कुछ उदाहरण भी देते हैं कि फलाना फलाना व्यक्ति तो चांडाल था शूद्र था या वंगी था और बाद में जब तक करके वो ब्राह्मण बन गया था ये सब अपने धर्म के कुकर्मों को छुपाने के लिए करते हैं बाकी आप सभी को तो पता है कि जहाँ जाति होती है वहां हिंदू धर्म होना अनिवार्य है बिना हिंदू धर्म के जातियों का होना शून्य है या तो फिर ये कहें कि हिंदू धर्म और जाति व्यवस्था एक दूसरे की पूरक है इस वीडियो में हम उन लोगों की बात करेंगे जो पहले निम्न जाति में जन्मे थे उनके कर्म अच्छे होने की वजह से वे ब्राह्मण बन गए और पूज्य भी इन्हीं की धार्मिक किताबों के अनुसार इस टॉपिक को क्लियर करने से पहले हम ये हिंदू धर्म में जाति जन्म के आधार पर होती है या फिर कर्म के आधार पर ताकि हिंदू धर्म के थोड़ा सा महसूस करें अपने दिए गए स्टेटमेंट पर मनुष्य के अध्याय दो का स्लोक नंबर इकतीस ब्राह्मण का नाम मंगल सूचक क्षत्रिय का बलवाचक वैश्य का धनवाचक और शूद्र का नंदित युक्त नाम हो अब कोई धर्म का ठेकेदार बताएगा कि पैदा होते ही उस बच्चे ने ऐसा कौन सा कर्म कर लिया कि उसका नाम ब्राह्मण सूचक हो या फिर शुद्रवाचक हो इसके अगले ही श्लोक में बताया गया है कि नाम किस तरह के रखने चाहिए मतलब उनके सरने मनुस्मृति का आदेश है कि जन्म के दसवीं या बारहवीं दिन बच्चे का नामकरण किया जाए जब नाम रखे तो ब्राह्मण के बच्चे के नाम के साथ शर्मा शब्द लगाए और शूद्र के बच्चे के नाम के साथ दास ये श्लोक मनुस्मृति अध्याय दो का है दो बातें स्पष्ट हो जाती है एक तो ये की जाति अनुवास होती है मतलब जो ब्राह्मण है उसके पुत्र के जन्म के दसवें या बारहवें दिन ब्राह्मण होने के नाते सर्व रूपी लेवल एक बार में सारी उम्र के लिए चुपका दिया जाता है दूसरा ये कि जो बच्चा जिस परिवार में जन्म लेता है वो उसी जाति का बन जाता है तभी तो ब्राह्मण के घर पैदा हुआ बच्चा ब्राह्मण बना नामकरण भी सर्वा शब्द का है इसी मैंने के अध्याय दू में श्लोक छत्तीस में लिखा है कि ब्राह्मण के बालक का गर्भ से आठवी वर्ष क्षत्रिय के बालक का ग्यारहवीं वर्ष वैश्य के बालक का बारहवीं वर्ष में यज्ञ पवित्र संस्कार करें उसे जनियु पहनाए जिसका यज्ञो पवित्र संस्कार हो जाए वही गुरु का शिष्य बनने और उसे विद्या ग्रहण करने के योग्य होता है यहाँ पर इन दोनों श्लोकों का मतलब साफ है कि ब्राह्मण क्षत्रिय और वैश्य के बालक का यज्ञो पवित्र संस्कार आदेश है इसके बाद भी बच्चे पढ़ना लिखना शुरू करते हैं फिर बड़े होकर अपना अपना काम करेंगे अभी तक तो वे सिर्फ बच्चे ही हैं, फिर भी उन्हें ब्राह्मण क्षत्रिय और वैश्य बना दिया गया बिना बिना पढ़े कर्म किए उन्हें किस आधार पर उस जाति का बना दिया गया कर्म से पहले ही में ही गर्भ में उन्हें जाति दे दी गई बिना कुछ किए ही ध्यान रहे यहाँ पर निम्न जाति और महिलाओं का जिक्र नहीं है इसलिए नहीं है कि वे सभी शूद्र कोटि में आते हैं और उन्हें शिक्षा ग्रहण करना तो क्या किसी का भी अधिकार नहीं है अब जब पढ़ेंगे ही नहीं तो बराबरी कैसी इसलिए वे हमेशा ही जन्म से ही शूद्र रहेंगे इसी मनु की इस मनुष्य अध्याय में लिखा है कि शूद्र खरीदा हुआ हो या ना हो उसे उसे क्योंकि ब्रह्मा ने ब्राह्मण की सेवा के लिए सरजाया अब जब ब्रह्मा ने सूत्र को सेवा के लिए बनाया है तो ब्रह्मा की आदेश का उल्लंघन कैसे कर सकते हो यहाँ भी जाति जन्म से ही आधारित साबित होती है मनुस्मृति की अध्याय तो इसलोक एक सौ पैंतीस ने तोहादि कर दी दस वर्ष का ब्राह्मण बालक और सौ वर्ष का क्षत्रिय वृद्ध दोनों ही पिता और पुत्र के समान है ब्राह्मण की लड़की को क्षत्रिय वृद्ध पिता के तुल्य क्या कोई मुझे बताएगा कि दस साल के ब्राह्मण बालक को किस आधार पर ब्राह्मण घोषित कर दिया गया मतलब एक बूढ़ा क्षत्रिय भी दस साल के ब्राह्मण लड़के को पापा बना ले क्योंकि ब्राह्मण तो पृथ्वी व सर्वश्रेष्ठ देवता होता है जरा सोचिएगा कि सौ साल के वृद्ध क्षत्रिय को आदेश है कि वो दस साल के ब्राह्मण बच्चे को पापा मान ले तो समय और महिलाओं तो की क्या हालत रही होगी? सिर्फ जहाँ हिंदू धर्म में शूद्रों की क्या औकात है ये बताया गया है बाकी की जितने भी धार्मिक ग्रंथ हैं वे केवल और केवल सूत्रों और बौद्धों की बुराई में ही लिखे गए हैं सोचिए क्या मानसिकता रही होगी इन ब्राह्मण की ये लोग हिंदू धर्म के महान ग्रंथ गीता का भी हवाला देते हैं कि जाति या वर्ण केवल कर्म आधारित थी न की जन्म के आधार पर पर यहाँ इनका दावा भी शून्य हो जाता है क्योंकि गीता का गीताकार भी कहता है कि चतुर्वर्ण मेरे ही द्वारा बनाया हुआ है यानी कि गीता भी वर्ण या जाति कर्म से न बताकर जन्म से बताती है क्योंकि अगर गीताकार ने वर्ण व्यवस्था बनाई है और वर्ण व्यवस्था में ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य और सूत्रों की कोटी निर्धारित करी है तो जाति या वर्ण कर्म के आधार पर हो ही नहीं सकती जाहिर सी बात है कि जन्म से हमेशा ब्राह्मण क्षत्रिय जाति नहीं है फिर यह कथन भगवान का कैसे हो सकता है अगर पल भर के लिए मान भी लिया जाए कि कोई भगवान है और उसने ये दुनिया बनाई है ये भगवान अगर चतुर्वर्ण बनाता तो ये सारे संसार में होता ना कि केवल हिंदुओं में इसलिए गीता का ये दावा सही नहीं है कि भगवान ने चतुर्वर्ण की रचना की है पता नहीं किस कपटी खोपड़ी ने घर में बैठकर ये गीता लिख दी गीता के श्लोक लिख दिए और वो भारत को ही संसार मानता था उसे दुनिया के दूसरे देशों और समाजों के बारे में जरा भी ज्ञान नहीं था ऐसे व्यक्ति न भगवान हो सकते हैं न ही धर्म के ठेकेदार कई लोग ये समझते हैं कि गुण का है कि, कि चतुर्वर्ण हर व्यक्ति के व्यक्तिगत गुणों के आधार पर होता है जैसे बहादुरी के गुण रखने वाले को क्षत्रिय आदि बनाया गया ये तो और भी बचकाना और गलत है क्योंकि ऐसा तो खुद गीता के समय में भी नहीं था अगर सचमुच गीता रही होगी तो चलिए एक पल के लिए मान लेते हैं ये सब कुछ सच था वास्तविक था तो क्या गीता की कृष्ण इतने बड़े ज्ञानी होने के बावजूद क्या उन्हें ब्राह्मण बनाया गया या फिर ब्राह्मण माना गया क्या द्रोणाचार्य और अस्पत दामा कोण के वीर आदि गुणों के कारण क्षत्रिय बनाया गया क्या वे उसी तरह ब्राह्मण के ब्राह्मण नहीं रहे जैसे कृष्ण क्षत्रिय के क्षत्रिय रहे क्या ये जन्म के आधार पर जातिवाद नहीं है आम आदमी समझता है कि शायद इसका अर्थ है जो जैसे कर्म करता है उसकी वही जाति बन जाती है लेकिन वास्तविकता ऐसी भी नहीं है अगर वास्तविकता ऐसी होती तो युद्ध का कर्म करने वाले पर ब्राह्मण जाति में जन्मे परशुराम ब्राह्मणों के गुरु ना होकर क्षत्रियों के गुरु होते ज्ञानी ब्राह्मणों जैसे काम करने वाले कृष्ण क्षत्रिय न होकर ब्राह्मण होते द्रोणाचार्य ब्राह्मण न होकर क्षत्रिय कहलाते और कर्ण शूद्र न रहकर क्षत्रिय बन जाता इसलिए स्पष्ट इस है है कि यह वे काम नहीं जिन्हें आम आदमी करता है यहाँ एक बात ध्यान रखने की है कि व्यक्ति का इस जन्म का गुण कर्म जाति निर्धारित करने का आधार नहीं बल्कि जन्म से जाति निर्धारित करने वाले जातिवादी देश में दंड पाने का सब बनता है अगर वह गुण कर्म आदि उसकी जाति के अनुरूप नहीं होता था हिंदुओं की रामायण में सम्मुख तप करता था सचरित्र था सम्मान पाने का अधिकारी था इन गुणों और सत्कर्मों के कारण किसी भी सभ्य समाज में वो सम्मानित होता संत कहलाता पर हिंदू जातिवाद क्योंकि जन पर आधारित था और उसी व्यक्ति का सामाजिक धार्मिक रुतवा आश्रित था इसलिए जन्म के सूत्र का इस तरह गुणवान और सत्कर्मी उसकी जाति के अनुरूप न होने के कारण उसका अपराध गिना गया गया और इसी अपराध के के कारण उसे मार दिया गया। तुम जाति जाति में हो इसलिए सूत्र तुम्हें तो अपनी के अनुरूप गुण अर्जित करने और सत्कर्म करने का अधिकार किसने दिया अज्ञानी और अवगुणी होता तो क्या इनके रामायण के राम उसे कभी कुछ ऐसा कहते इनकी महाभारत में एक लब्ध्य का भी जिक्र आता है एक लब्भ्य का भी अपराध था कि वो गुणवान था अगर वो धनुरी अद्वितीय निशाने वाचना होता तो कभी विकलांग न बनाया जाता उसका कभी अंग छेदन ना होता अंगूठा ना कटता ये एक जातिवादी विकृति ही है कि इतने बड़े अपने परिश्रम और अभ्यास से में की थी उसे, उसे द्रोण के नाम पर धर्म निरपेक्ष पुरस्कार प्रचलित किया जाता है जो सर्वोत्तम गुरु को दिया जाता है क्या द्रोण सर्वोत्तम गुरु के आदर्श पर खरा उतरता है मानवतावादी सभ्य समाज में तो वो अपराधी ही ठहराया जाएगा लेकिन हाँ जन्म से जातिवाद को मानने वालों के जमघट में वो अवश्य आदर्श माना जाएगा अगर वर्ण या जाति कर्म आधारित होती तो वाल्मीकि रामायण में, में वर्ण जो जब तब में लीन थे उसे मारा ना गया होता अगर वर्ण या जाति कर्म आधारित होती तो संविधान के निर्माता बोधि सत्व महामानव जिन्होंने आधुनिक भारत की नींव रखी जिन्हें भारत ही नहीं बल्कि पूरे विश्व सिंबल ऑफ नॉलेज के नाम से जानते हैं उनकी प्रतिमाएं आए दिन तोड़ी जाती हैं। अगर वर्ण या जाति कर्म आधारित होती तो बाबा साहब आज ब्राह्मणों के भेदभाव सिर्फ इन्हीं के धार्मिक ग्रंथों से ही उपजी है न की कि किसी भारी इंसान से किसी भी व्यक्ति से सेवा सिर्फ तभी करवाई जा सकती जब उसे गृह से गृह ग्रेस स्तर पर रख दिया जाए और हीन से हीन अवस्था में पहुंचा दिया जाए क्योंकि बराबरी करने वाला तो सेवा करेगा नहीं इसलिए एक व्यवस्था का निर्माण हुआ उसे ईश्वर रचित बताया गया गया धर्म का रूप दिया गया, जिससे कोई विरोधी ना कर पाए और चुपचाप इस बोझ को ढोता रहे अगर हम इस बात को समझ जाए कि धार्मिक ग्रंथ हमें गुलाम बनाए रखने के लिए रचे गए और जाति या वर्ण व्यवस्था हमें हीन रखने के लिए बनाई गई है तो हम आसानी से उसे अस्वीकार कर सकते हैं इस तरह हम जाति के बंधन से मुक्त हो सकते हैं लेकिन इसके आड़े आ जाते हैं आपके देवी देवता जिनकी बदौलत आप इन्हें अपने सीने से चिपकाए हुए हो ये वीडियो सिर्फ इसलिए था कि ताकि आप समझ सकें कि हिंदू धर्म में कोई भी कर्म से महान या नीच नहीं होता बल्कि जन्म से होता है वीडियो बारे विचार किसी आप ही सांझे कर दो गल सिर्फ तर्क के आधार पे करियो जसनी करनी है कमेंट बॉक्स में विचार करियो ते ਆਪਾਂ ਹਰ ਇੱਕ ਧਰਮ ਦਾ ਸਤਿਕਾਰ ਕਰਦੇ ਆ ਚਾਹੇ Hindu ਚਾਹੇ Muslim ਚਾਹੇ Sikh ਚਾਹੇ Sai ਪਰ ਕੁਝ ਗੱਲਾਂ ਜੋ ਬਹੁਤ ਵਧਾ ਚੜਾ ਕੇ ਲਿਖੀਆਂ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਅਸਲ ਇਤਿਹਾਸ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਵੀ ਅਣਜਾਣ ਅਸਲ ਜੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਉਹ ਸਤੋਂ ਅੱਜ ਵੀ ਲਕੋਈਆਂ ਗਈਆਂ ਨੇ ਸੋ ਜਿਸ ਨੇ ਵੀ ਆਪਣੇ ਕੰਮ ਤੋਂ ਆਪਣੇ ਕਿਹਾ ਵਿਚਾਰ ਦੇ ਰਿਹਾ ਤਰਕ ਦੇ ਆਧਾਰ ਤੋਂ ਤੇ ਬਾਕੀ ਬਦਵਾਨ ਬਹੁਤ ਨੇ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਵੀਡੀਓ ਕਿਵੇਂ ਦੀ ਲੱਗੀ ਪੁਆਇੰਟ ਬੱਚੇ ਜੀ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰਾਂ 'ਚ ਸਾਡੀ ਰੱਖੋ ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ